हेलो गाइस, तो हम लोग एक होम थिएटर बॉक्स आया है हमारा रिपेयर करने एक दोस्त का। इस बॉक्स का हम रिपेयर करने वाले हैं गाइस। रिपेयर हो चुका है गाइस। आपको झाल मरेगा वीडियो हम दे नहीं सकते गाइस। सोल्डर वायरिंग करेगा वीडियो आपको मैं नहीं दे सकता। सब टेस्टिंग में चलो गाइस, जैसे मैं फिटिंग करता हूँ बॉक्स की फिटिंग करना होगा गाइस। सब देखिए सब टेस्टिंग करा हुआ है गाइस। देखिए 12 का ट्रांसफार्मर है गाइस। अब मैं इसमें 12 से चला रहा हूँ गाइस। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना गाइस। तो हेलो गाइस, सब सामान पड़ा हुआ है गाइस देखिए। और ये हमारा 62 एम्पलीफायर बोर्ड को मैं आज पहला बार रिपेयर किया गाइस। पहले दिन तो फरमाया है बहुत गाइस हमारा टीम में। चलो इसको देखना गाइस, लाइक करना और सब्सक्राइब करना और कमेंट करना। और भी आप कमेंट करिए क्या क्या वीडियो मैं सब बना के दूंगा गाइस। तो सबसे लगते हैं तो कर लीजिए। चलो इसके फिटिंग करते हैं बॉक्स का फिटिंग है करने वाले हैं। आपको हमने देखा नहीं गाइस, हम आपको दिखाते हैं। ये और एक हमारे पास बेस है, इसको हम नहीं लगाएंगे कहीं एक ज़रा साउंड क्वालिटी कम है, उसको ये लगाएंगे और वाला को देखिए बेस। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना गाइस। चलो वीडियो शुरू। तो हेलो गाइस, ये हम लोग चलो इसके बॉक्स की फिटिंग करते हैं गाइस। चलो ये देखिए गाइस 12 का ट्रांसफार्मर है गाइस। और ये देखिए गाइस बेस क्वालिटी देखिए गाइस, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए एक ही बेस क्वालिटी देखिए गाइस, क्या 50 वाट का बेस क्वालिटी है गाइस। वीडियो अच्छा लगे लाइक करना गाइस। ये देखिए गाइस 62 एम्पलीफायर बोर्ड। वीडियो अच्छा लगे लाइक करें, सब्सक्राइब करें। देखिए 72 एम्पलीफायर बोर्ड।